अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और आज हमारे चैनल में इस्तेमाल किया जाता है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैर और आफियत से होंगे। तो दोस्तों आज हम सीखने वाले हैं कि बगैर किसी डाउनलोडिंग बगैर नाम का रिंगटोन कैसे बनाएं। दोस्तों बहुत ही इजी है। सीखने के लिए वीडियो को मुकम्मल देखें, वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर दबाएं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें गूगल खोल लेना है। दोस्तों हमें यहाँ पर सर्च करना है FDDMR। उसके बाद सर्च कर देना है। दोस्तों हमें यहाँ पर कर देना है माय नाम रिंगटोन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ऐसा इंटरफेस सामने आ जाएगा। आपको यहाँ से नीचे जाना है। यहाँ पर आपको ये वाला ऑप्शन दिख रहा है। यहाँ पर अपना नाम लिख ले। यहाँ पर नाम लिखने के बाद सर्च कर दें। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि बहुत सारे रिंगटोन हमारे सामने देखिए। यहाँ बजा रहा है MD तौफीक आपको किसी ने याद किया है। तौफीक खान फोन आपको जो भी अच्छा लगे वो ले ले आप यहाँ से। जैसे कि हमें वीडियो ले लेना है। इस पर क्लिक कर रिंगटोन पर जो भी आपको अच्छा लगे। उसके बाद नीचे आ जाए। यहाँ पर आप देख सकते हैं डाउनलोड का ऑप्शन आ गया है। आप यहाँ से डाउनलोडिंग कर ले। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं, क्योंकि हमारे चैनल में इसी तरह के वीडियो अपलोड होते हैं।